हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर प्रणय गुप्ता और आज हम बात करने वाले हैं कायरोप्रैक्टर ड्रॉप टेबल की। इस टेबल में हमारे पास 4 ड्रॉप अवेलेबल हैं: सर्वाइकल, थोरैसिक, लंबर और पेल्विक ड्रॉप। सर्वाइकल रीजन में हम इस सेगमेंट को एलिवेट भी कर सकते हैं और इस चीज को डिप्रेस भी कर सकते हैं। इस चीज में हमारे पास हैंडरेस्ट भी अवेलेबल होता है। ये हैंडरेस्ट है। इसको अगर सर्वाइकल हमें ड्रॉप करना है तो इसको पहले एलिवेट करेंगे एंड देन पुश करके ड्रॉप कर देंगे। सेम चीज हमारे पास थोरैसिक में अवेलेबल है। दिस वन देन ड्रॉप। सेम फॉर द लंबर रीजन एंड सेम फॉर द पेल्विक रीजन। वी हैव ड्रॉप्स अवेलेबल फॉर दिस। सो हमारे पास इसमें सर्वाइकल रीजन में ये इसका वाइड करने के लिए भी अवेलेबल है। अगर किसी का फेस इसमें एडजस्ट नहीं हो रहा है तो हम इस सेगमेंट को वाइड भी कर सकते हैं। दिस एंड देन अकॉर्डिंग टू द पेशेंट हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अगर पेशेंट की हाइट थोड़ी लंबी है तो हम इसको और एक्सटेंड कर सकते हैं। बेड को इस तरह से एक्सटेंड हो जाता है। अगर हमें बेड की हाइट एडजस्ट करनी है तो उसके लिए हमें हाइड्रोलिक लिफ्टर्स दे रखे हैं इसमें। ये इसको प्रेस करने से ये बेड नीचे जा रहा है और सेम फॉर द अपोजिट ये हमारे को हाइट ऊपर जा रहा है, हाइट बढ़ाने के लिए। सो हमें इसमें पेशेंट को, जैसे प्रोन पोजीशन में हमारा पेशेंट लेटा हुआ है, ये हमारा हेडरेस्ट रहेगा और पेशेंट के जैसा कि आप देख सकते हैं हाथ यहाँ पे रेस्टेड पोजीशन में है। जिस भी सेगमेंट को हमें मैनिपुलेट करना है उस सेगमेंट को हम एलिवेट करेंगे। फॉर एग्जांपल हमें इनका थोरैसिक मैनिपुलेशन करना है तो हमें थोरैसिक सेगमेंट को एलिवेट करना होगा। थोरैसिक, ये हमारा थोरैसिक सेगमेंट एलिवेट हो गया। अब हमें इसमें हैंड प्लेस करना है। ये एलिवेटेड है, इसके बाद मैनिपुलेट। ये होता है हमारा थोरैसिक मैनिपुलेशन। अब हम बात करते हैं इसके इंडिकेशंस की। अगर किसी भी पेशेंट को स्कोलियोसिस है या लो बैक पेन है या सर्वाइकल उसका एडजस्टमेंट करना है तो हम उसमें कायरोप्रैक्टर ड्रॉप टेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पेशेंट्स के ऑस्टियोपोरोटिक बोन है या बोन वीकनेस है, उसकी बोन डेंसिटी कम है, फ्रैक्चर है, डिसलोकेशन है, तो हमें इसमें यूज नहीं करना है ये। अदरवाइज वो क्रॉनिक कंडीशन बढ़ जाएगी।